हिला। चलिए मेरे पास आ जाए मोहम्मद हुसैन। मोहम्मद हुसैन एक आर्म रेसलर है। तो आइए मोहम्मद हुसैन से जानते हैं भाई किन परेशानियों को लेकर आए थे यहाँ। तो मैं आर्म रेसलर हूँ, आप तो जानते ही होंगे। तो मेरे हाथ में पिन बहुत हो रहा था, तो सर के पास मैं इंजरी ठीक कराने आया था। थोड़ा बहुत कमर में और गर्दन में थोड़ा पिन रहता था, तो सर ने सब दूर कर दिया है। यहाँ पर आया था मैं, सर ने बिल्कुल सही बढ़िया तरीके से करा। जिस किसी को भी आपको कराना होगा तो सर के पास आइए। अच्छा, तो पूरा सेटिस्फाई हो यहाँ से? बिल्कुल। ठीक है सर।